जैक टूट गया है इसका। जैक लगाने से कामयाब नहीं होगा, फिर टूट जाएगा। इसलिए इसका जुगाड़ है केबल काट के आगे से फिर जोड़ देंगे, अभी कामयाब हो जाएगा ये घर से ही खोल खाल के लेकर आए हैं। जुगाड़ लगा कर सारे तार वार तोड़ दिए हैं। जुगाड़ यहाँ से निकलेगा जुगाड़, ऐसे काट के ये देखो यहाँ से जाएगा इसके अंदर, जहाँ से चार्जिंग वाला सिस्टम होता है। कोई सा स्पीकर हो, इस तरफ का हमेशा प्लस होता है, इस तरफ का माइनस होता है। आज तक का मेरा एक्सपीरियंस इतना ही रहा है। इन करने में 12 बज जाते हैं। इसको काम है दिमाग का। सबसे ज़्यादा टाइम तो इसको पैक करने में लगता है। तो खोलने से ये होता है सारे सेटिंग बिगड़ गई है बस। कहाँ से डाला था?
बार में हो जाता है, कई बार इसमें टाइम लगता है। ये काम है बड़ा पेशेंस वाला, इसमें जल्दबाजी वाला काम नहीं होता। इससे आ रही है, बैटरी उड़ जा रही है चिपक के। इसलिए क्या करना है, इसका जुगाड़, ऐसे करेंगे, ये करेंगे इधर, ये हो गया ऐसे, ये ऐसे, ये ऐसे, ये जाएगा इसमें ऐसे। ये देखो बैठ गया, हो गया जुगाड़। अब इसको करेंगे टाइट, टाइट करो आराम से। इसी को देखना भी पैक कैसे होगा। पहले ये पैक होगा, अगर उसको लगा दोगे तो फिर नहीं पैक होगा। इस चीज़ को ध्यान देना। कुछ नहीं करना, इसको दबा देना। ये हो गया रेडी। अब इसको देखते हैं चार्ज होता है या नहीं होता है। लाइट जल गई। हो गई लाइट बंद, ये देखो चालू हो गई लाइट, हो गई चालू।
तो ये हो गई बंद। चालू बंद हो गया कामयाब। ऐसे ही रिपेयरिंग करनी है। इसमें चेक नहीं लगाना है, चेक लगाओगे आप परेशान हो जाओगे लगा लगा कर।